हर किस्म की खुश्क बलगमी खांसी, काली खांसी, शदीद नज़ला, ज़ुकाम, बलगम का हलक में गिरना, नाक, हलक, फेफड़ों और नरखरे की सोजश की वजह से खांसी, खांसी और बलगम के साथ खून आना, खांसते खांसते होंठों, हाथों और पाँव का नीला हो जाना, सांस का फूल जाना, आम मौसमी खांसी जैसे पसलियों में दर्द हो। इन अलामात के साथ अपनी मावन दुआ के तौर पर अपने डॉक्टर के मशवरे से इस्तेमाल कर सकते हैं।